अगर आप भी घर बनाने जा रहे हैं तो एक गलती जो ज्यादातर लोग करते हैं, आप बिल्कुल मत करना। वो गलती है बिना पेपर प्लानिंग के काम शुरू कर देना। ज्यादातर लोग पहले कॉन्ट्रैक्टर हायर कर लेते हैं और काम को शुरू कर देते हैं, बाद में प्लानिंग सोचते हैं। लेकिन बीच में जब चेंजेस आते हैं, जैसे वॉल बदलना, स्विच बदलना, टाइल्स वगैरह बदलना, तो ये सभी काम करने में बजट और टाइम दोनों ही खराब होता है। याद रखिए दोस्तों, घर बनाना शुरू करने से पहले क्लियरिटी होना बेहद जरूरी है। कौन से काम कहाँ होना है, कितने रुपए लगने वाले, ये सभी चीजें पहले से जानकारी में होना चाहिए।